दोस्तों नमस्कार। आज मंगाया है मैंने अपने लिए एक नया मोबाइल। MI A3 अमेज़ोन से। और ये देखिए ये फ़ोन, इसके साथ में क्या है ये क्या है ये सर, समझ में नहीं आ रहा है, तो देखते हैं। हा, ये देखिए MI A3। इसके कुछ हाईलाइट है। 3 इसके कैमरे हैं, इन स्क्रीन फिंगरप्रिंट है, सेल्फी कैमरा 32 मेगापिक्सल है, एम्बुलेंस डिस्प्ले है और मेड इन इंडिया है, एंड्रॉयड 1 है। चलिए अब इसके देखते हैं अपन फर्स्ट लुक। इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। हो गया। और सबसे पहले निकलता है, कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे इसमें, और एग्जिट पिन है, कुछ डॉक्यूमेंट्स है, और ये क्या है, एक केस है, एक केस बहुत अच्छी क्वालिटी का केस है। और उसके बाद आ जाते हैं अपन बॉक्स। बॉक्स के अंदर मिलता है ये अपने को, आहा क्या शानदार। देखिए पीछे लाइट, पीछे देखिए इसकी। इसको साइड में रखते हैं। इसके बाद देखते हैं, ये कुछ भी नहीं है, ये कागज़ है। उसके बाद ये टाइप सी केबल है इसके अंदर। देखिए बाद आ गया, ये हो गया। क्या है ये चार्जर, और इसकी रेटिंग है 5 वोल्टेज है, नॉर्मल चार्जर है ये। और ये है मोबाइल। इसको बूट करते हैं। सबसे पहले इसके ये घूंघट उतार लेते हैं अपन। आहा एकदम शानदार। इसके यहाँ पर ये पावर लॉक अनलॉक, वॉल्यूम अप डाउन का बटन, और इधर ये सिम ट्रे है, और आयर ब्लास्टर, ये आयर ब्लास्टर हो गया, 5mm जैक हो गया, और स्पीकर ग्रिल, टाइप सी, और माइक। ऊपर भी एक माइक है यहाँ पर, और पीछे 3 कैमरे, एंड्रॉयड 1 का यहाँ पर लोगो है। बहुत ही, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा फ़ोन है। चालू करते हैं इसको। एंड्रॉयड 1 सबसे पहले ऐसे लिखा हुआ आता है इसमें। बहुत ही सुंदर फ़ोन है। आहा MI1। चलिए आज इतना ही है, और इसकी थोड़ी इसको चला के फिर देख के फिर और मैं आपको ज़रूर इसका वीडियो अपलोड करूँगा।